भैया 500 का पेट्रोल डाल दो। नहीं है पेट्रोल, निकल जाए यहाँ से। अरे भैया ऐसा मैंने क्या मांग लिया, पेट्रोल ही तो मांगा है, डाल दो। अरे जब तेरे को एक बार कह दिया नहीं है पेट्रोल, तेरे को समझ नहीं आ रही? चल निकल जाए यहाँ से। रुको अभी पुलिस को बुलाता हूँ। अब देख तू। हेलो पुलिस। हाँ भाई क्या हो गया? अरे सर कुछ नहीं, मैं इसको कह रहा हूँ पेट्रोल डाल दे, पेट्रोल नहीं डाल रहा, ऊपर से बदतमीजी और कर रहा है मेरे साथ। हाँ भाई क्या चक्कर है, क्यों नहीं डाल रहा पेट्रोल? ऊपर से बदतमीजी भी कर रहा है। अरे सर आप दोनों कैसी कैसी बातें कर रहे हो? इलेक्ट्रिक स्कूटी है, इसमें पेट्रोल कैसे डालूं? हाँ बात तो तू सही कह रहा है। अरे सर तो स्कूटी में डलवा कौन रहा है पेट्रोल? मेरे को तो इस बोतल में डलवाना था। साले तूने एक बार पूछा भी है किसमें डलवाना पेट्रोल? सीधा उसके साथ बदतमीजी करने लग गया। हमारा टाइम वेस्ट करने की जुर्म में मैं तेरे को जेल में डालता हूँ। अरे सर प्लीज ये हथकड़ी खोल दो, मैं आगे से ऐसा कभी नहीं करूंगा। ये हथकड़ी तो तब खुलेगी जब ये लोग नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबाएंगे। विश्वास नहीं है तो ट्राई करके देख लो।